गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। सभी अपनी इंग्लिश बुक ओपन करेंगे, पेज नंबर 26। और आज अपन फोनिक साउंड ऑफ यू की रीडिंग करेंगे एंड एक्सरसाइज फिल करेंगे। रीडिंग करते हैं। सी यू पी क प। सी को क बोलते हैं, यू को अ बोलते हैं और पी को प बोलते हैं। तो ये क्या हो गया? क प कप। पी यू पी प प पप। एस यू पी स प सप टप। बी यू एन ब न, क्योंकि ना को एन को न बोलते हैं, बी को बा और यू को अ। एफ यू एन फन फ न र न स न सन रन फन बन गन। ओके, सभी को ऐसे रीडिंग करना सीखना है। चलिए अब एक्सरसाइज करते हैं। टी यू बी टब, एम यू जी मग, जी यू एन गन, सी यू बी कब, एच यू टी हट। अब ये मैच करना है। बी आर यू एस एच ब्रश, एच यू टी हट, बी यू एस बस, बी यू डबल एल बुल, सी यू बी क्यूब, जी यू एन गन, टी यू बी टब, एम यू जी मग, एच यू टी हट। सभी को ऐसे ही रीडिंग करनी है। ओके स्टूडेंट्स, सभी को रीडिंग करनी है। अपन ने 5 वॉवेल्स ए ई आई ओ यू की बोर्ड पे भी समझ लिया, एक्सरसाइज भी कर ली और कॉपी में भी नोट डाउन करना है। फिर आप ऐसे रिवाइज करोगे घर पर और रीडिंग करोगे तो आपको भी जल्दी से रीडिंग करना आ जाएगा। ओके स्टूडेंट्स।